हे गाइस, वेलकम टू दिस वीडियो। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पीसी रिलेटेड टॉपिक्स के बारे में। ऐसा पीसी मिड रेंज वाला जिस पे आप गेमिंग भी कर सकते हो और स्ट्रीमिंग भी आराम से कर सकते हो, और वीडियो रेंडरिंग वगैरह ये तो आराम से सपोर्ट कर ही देगा। तो बहुत सारे लोगों का क्वेरी ये रहता है कि मिड रेंज में हम कैसा पीसी बिल्ड करें जिसमें कि आप गेमिंग भी हो जाए, रेंडर भी हो जाए और स्ट्रीमिंग भी हो जाए विदाउट एनी लैग। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। फर्स्ट जो है प्रोसेसर, जो कि पीसी का सबसे मेन पार्ट होता है। इसमें हम यूज़ कर रहे हैं AMD Ryzen 5 5600X, जो कि बहुत ही अच्छा प्रोसेसर है मिड रेंज के लिए। इस पे आपको 6 कोर और 12 थ्रेड दिखने को मिल जाएगा। कैशे मेमोरी की अगर हम बात करें तो 35 MB कैशे मेमोरी इसमें मिल जाएगा आपको, जो कि इस प्रोसेसर को बहुत ही अच्छा बनाता है। प्राइस की अगर हम बात करें तो ये आपको अमेज़ॉन में 19,000 का आराम से मिल जाएगा। इसके बाद अगर हम बात करें मदरबोर्ड की, तो मदरबोर्ड इसमें मैंने यूज़ किया है MSI B450 टोमाहॉक मैक्स गेमिंग मदरबोर्ड। तो इसमें आपको रैम मिल जाता है DDR4, टर्बो M.2 स्लॉट आपको मिल जाता है, जो कि आप यूज़ कर सकते हो SSD के लिए। इस पर आपको PCIe 3.0 स्लॉट मिल जाता है। RGB विद कंट्रोल आपको मिल जाता है, जो इस मदरबोर्ड को और भी खास बनाता है, और ये गेमिंग के लिए बहुत ही परफेक्ट एक मदरबोर्ड होगा मिड रेंज में। इसके बाद अगर मैं आ जाऊँ रैम में, तो रैम आपको यूज़ करना चाहिए। मैंने यहाँ पे एक रैम सिलेक्ट किया है, मिड रेंज के लिए बहुत ही अच्छा रैम है। कंपनी है Corsair Vengeance LPX 16GB। अगर आप बहुत ज़्यादा हेवी काम नहीं कर रहे हो तो 16GB रैम आपके लिए इनफ होगा। आप 16GB सिंगल स्टिक यूज़ कर सकते हो या 8GB के 2 स्टिक यूज़ कर सकते हो। अगर 8GB के आप 2 स्टिक यूज़ करते हो तो जो मदरबोर्ड है उसमें डुअल चैनल रैम सपोर्ट आपको अच्छा देखने को मिल जाएगा। मेरी बात मानो तो आपको 8GB की 2 स्टिक्स यूज़ करना चाहिए। DDR4 रैम है ये 3200 मेगाहर्ट्ज़ का। इसके प्राइस की अगर मैं बात करूँ तो 5300 में ये आपको मिल जाएगा। इसके बाद अगर मैं पावर सप्लाई की बात करूँ तो पावर सप्लाई इसमें मैंने यूज़ किया है Corsair CB650 पावर सप्लाई में इसलिए यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ कि अगर आप बाद में कुछ चीज़ अपग्रेड करना चाहते हो, ग्राफिक्स कार्ड वगैरह, तो ये आराम से सपोर्ट कर लेगा। यहाँ पे अगर मैं 550 या 440 का यूज़ करता तो बाद में अगर आप अपग्रेड करते तो ये आपको प्रॉब्लम में आ जाता। और ये जो PSU है ये ब्रोंज सर्टिफाइड भी है। यहाँ पे PSU में मैं दूसरा भी आपको एक ऑप्शन दे रहा हूँ कूलर मास्टर का, जो ये भी बहुत ही अच्छा पावर सप्लाई यूनिट है। कूलर मास्टर MWE 650 ये भी ब्रोंज सर्टिफाइड है। कैबिनेट की अगर हम बात करें तो यहाँ पे 3 कैबिनेट मैंने ऑप्शन के लिए रखा है। अगर आप गेमिंग पर्पस के लिए लेना चाहते हो तो एंट eSport का 510 AR मिड टावर गेमिंग कैबिनेट आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है, जो कि गेमिंग के लिए बहुत ही अच्छा है। दूसरा जो ऑप्शन है एंट eSport का ICE 211 TG मिड टावर गेमिंग कैबिनेट। तीसरा है जेब्रॉनिक्स का जेब क्रोनस प्रीमियम गेमिंग कैबिनेट विथ मिरर फिनिश। इसके बाद मॉनिटर की अगर हम बात करें तो यहाँ पे 2 मॉनिटर मैंने यहाँ पे चूज़ किया है। एक है LG 24 इंच फुल HD IPS डिस्प्ले। इनबिल्ट स्पीकर आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। 2 HDMI स्लॉट मिल जाता है, एक VGA पोर्ट मिल जाता है। VGA पोर्ट अभी तो इम्पोर्टेंट नहीं होता है, लेकिन फिर भी डिस्प्ले में दिया हुआ होता है। 75 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट आपको इसमें देखने को मिल जाता है, और इसमें AMD FreeSync का सपोर्ट आपको देखने को मिल जाता है। इसका प्राइस की अगर हम बात करें तो 14,999 इसका प्राइस आपको देखने को मिलता है अमेज़ॉन पे। नेक्स्ट मॉनिटर की अगर हम बात करें तो LG अल्ट्रा गियर 24 इंच का 144 हर्ट्ज़ रिफ्रेश रेट वाला मॉनिटर आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। 1 मिलीसेकेंड इसका रिफ्रेश रेट है। इस पर आपको रेडियन FreeSync का सपोर्ट मिल जाएगा, लेकिन इसमें एक फॉल्ट तो नहीं बोलूँगा, एडवांटेज उससे पहले वाला जो मॉनिटर है उससे कम है। ये TL पैनल वाला है, और ऊपर वाला जो मैंने बताया था वो IPS डिस्प्ले था। यहाँ पे आपको एक डिस्प्ले पोर्ट मिल जाता है, एक HDMI पोर्ट मिल जाता है। इसके प्राइस की अगर हम बात करें तो 13,899 इसका प्राइस है। नेक्स्ट ग्राफिक्स कार्ड की अगर हम बात करें तो यहाँ पे मैंने 2 ग्राफिक्स कार्ड रखा है। अब आप अपने हिसाब से चूज़ कर सकते हो, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। पहला वाला जो ग्राफिक्स कार्ड है वो है AMD Radeon RX 6600
8 GB का ग्राफिक्स कार्ड है। इसका प्राइस की अगर हम बात करें तो 34,499 में ये आपको मिल जाएगा। जो कि मॉनिटर का मैंने बात किया था, जो LG अल्ट्रा गियर 24 इंच का मॉनिटर था 144 हर्ट्ज वाला, उसमें रेडियन FreeSync का सपोर्ट आपको मिल जाता है। जो कि आप अगर AMD रेडियन RX 6600 ग्राफिक्स कार्ड यूज़ करोगे तो इस पर आपको वो सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। नीचे दूसरा ग्राफिक्स कार्ड की अगर मैं बात करूं तो Ino 3D का RTX 2060 6GB GDDR6 ग्राफिक्स कार्ड आप यूज़ कर सकते हो। ये भी बहुत अच्छा ग्राफिक्स कार्ड है। इसके प्राइस की अगर हम बात करें तो सेम प्राइस आपको देखने को मिल जाता है 34,566। ये हो गया आपका फुल स्पेसिफिकेशन मिड रेंज पीसी का, जिससे आप गेमिंग और स्ट्रीमिंग आराम से कर सकते हो। प्राइस की अगर हम बात करें तो आपको डिस्प्ले में दिख रहा होगा, इसमें मैंने पूरा हिसाब करके आपको दिखा दिया है कि आपको टोटल कितना पड़ जाएगा। इस पे मैंने कीबोर्ड और माउस एंटर नहीं किया है। विदाउट कीबोर्ड और माउस प्राइस आपको यहाँ पे दिखेगा। आप इस पे अपने मन चाहे कोई भी मैकेनिकल कीबोर्ड हो या आपके मर्जी से कोई भी कलरिंग RGB वाला कीबोर्ड आप इसमें ऐड कर सकते हो। और माउस का भी सेम है, आप कोई भी माउस इसमें यूज़ कर सकते हो, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो बस आज के लिए इतना ही। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आएगा और कुछ नॉलेज मिला होगा पीसी के बारे में। अगर आप ये फॉलो करते हो तो आपको एक अच्छा मिड रेंज वाला स्टार्ट करने के लिए एक पीसी मिल जाएगा। ये बजट पीसी नहीं है, मैं जानता हूँ। आपके लिए, आपको अगर चाहिए तो मैं एक बजट रिलेटेड पीसी बिल्ड आपके लिए लाऊंगा 1 लाख में, लेकिन उसमें मॉनिटर और कीबोर्ड उसमें ऐड नहीं होगा, वो आपको अलग से करना पड़े। तो बस आज के इस वीडियो में इतना ही। मैं मिलता हूँ आपसे मेरे नेक्स्ट वीडियो में कोई और वीडियो के साथ। बाय।